हेलो गाइस, अगर आपके घर में भी है न्यूबॉर्न बेबी और उसे कफ एंड कोल्ड हो गया है तो ये होम रेमेडी बहुत अच्छे से वर्क करती है। इसके लिए आपको करना क्या है, 3-4 कलियां लहसुन की लेनी है, सरसों का तेल और अजवाइन लेना है। उनको एक बॉईल देना है जब तक कि लहसुन जल ना जाए। फिर उस ऑयल को स्ट्रेन करके हमें बेबी के हाथों पैरों में रब करना है। इसे हम न्यूबॉर्न के चेस्ट और बैक पे रब नहीं करेंगे। जब बेबी 3 महीने के ऊपर हो जाएगा तो हम इसे चेस्ट और बैक पे रब कर सकते हैं। और ये रेमेडी एक मैजिक की तरह काम करती है जिससे बेबी बिल्कुल ठीक हो जाते हैं।